पुराने नजले कफ कोल्ड सर्दी जुकाम के लिए सबसे बड़ी होम रेमेडी रामबाण है। 100 ग्राम बादाम ले लो और इसमें मिला देते हैं बादाम से आधी 50 ग्राम ये खांड है और इसमें मिला दिया 25 ग्राम काली मिर्ची। जितना बादाम उससे आधी खांड उससे आधी काली मिर्च और इसको मिला करके और इसको पाउडर कर लेते हैं। मात्र 1 चम्मच आप खाइए और इससे पुराने नजले को आप विदाई दे सकते हैं। रेडीमेड में हम स्वासारी, ब्रोनकोम, दूध में हल्दी, शिलाजीत, च्यवनप्राश ये सब देते हैं, लेकिन यह अपने आप में अद्भुत है, अप्रतिम है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। 1 चम्मच बस ऐसे ही खा जाइए और नज़ला को, जुकाम को हमेशा के लिए अलविदा कहिए। सदियों से अपनाई गई वासा, बनपसा व तुलसी आदि 16 जड़ी बूटियों से निर्मित श्वसारी अपनाएं। सर्दी, जुकाम, कफ, खांसी आदि से छुटकारा पाएं।